तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। कम से कम 3 फुट पानी खड़ा है इस टाइम पे, 3 फुट। और जितनी बारिश नहीं हुई कि जितना पानी खड़ा हो गया है, क्योंकि यहाँ पे निकासी आपका कुछ आसान हाल नहीं है, ना ही कुछ उन्होंने कोई करोड़ों अरबों रुपए के फंड्स जो करप्शन की नज़र हो चुके हैं अपने मनपसंद अफरादों को ठेके और कॉन्ट्रैक्ट उनको IMO उनके साथ किए हुए हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इमरजेंसी में आई हुई एम्बुलेंस आपको नज़र आ रही होगी। आए आपको दूसरी जानिब लेके चलते हैं कि वहाँ पे क्या हाल है। जैसे कि ये इमरान नियाज़ी का आपको बड़ा सा फ्लैक्स ऊपर तो नज़र आ रहा होगा, पर ये सिर्फ फ्लैक्स लगाने की हद तक ही है, काम करने की हद तक नहीं है। बस ये धरना खान सिर्फ धरने देने पे समझता है, KVK की तरफ तवज्जो इनकी कुछ भी नहीं है। इनको चाहिए धरना छोड़ें, पनामा छोड़ें, यहाँ आए। 4 साल से वो धरने और पनामा के पीछे पड़े हुए हैं। क्या मिला उसको धरने से और क्या मिला उसे पनामा से? कौन सी करप्शन साबित हो गई? साबित हो भी जाए तो कौन से पैसे उसने रिकवर कर लिए हैं, कौन से पैसे वापस आ चुके हैं? प्लीज़ इसके ऊपर आप कमेंट्स करें और अपनी सब्सक्राइब लाजमी करें, क्योंकि आप सब्सक्राइब करेंगे तो आप पेशावर की प्यारी प्यारी न्यूज़ खबरों से हम आपको आगाह करते रहेंगे। के बाहर बैठे जो हमारे दोस्त, हमारे भाई इस वीडियो को देख रहे होंगे तो ये उनकी पेशावर को देख के यादें ताज़ी हो रही होंगी और वो यही समझ रहे होंगे कि इमरान खान ठीक कह रहा है, काफ़ी तब्दीली आ चुकी है, काफ़ी चेंज आ चुका है। पर ये चेंज और तब्दीली आपके सामने है, फैसला आप लोगों के ऊपर, आवाम की अदालत में। इस वीडियो को लोड करने का मतलब ही यही है कि आवाम की अदालत में इसको डाला जाए और इमरान खान की पोल खोली जाए कि ये तब्दीली लेकर आ रहा है। और ये तब्दीली अगर KVK में लेकर आ रहा है, अगर वो वज़ीर-ए-आज़म बन गया तो पूरे पाकिस्तान में मेरे भाइयों और दोस्तों और बहनों को इस तरह तब्दीली देखने को मिलेगी। यहाँ भी कम से कम तकरीबन 1 फुट पानी खड़ा हो चुका है। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। CNN चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना और अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। आई लव यू, पाकिस्तान जिंदाबाद। सबको 14 अगस्त PNN TV और उनके ग्रुप की तरफ से सबको 14 अगस्त की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह हाफिज़।